एक बड़ा और खूबसूरत पक्षी। यह अपने विशाल आकार, सफेद पंखों और बड़े चोंच वाले थैले के लिए प्रसिद्ध है। यह पक्षी मुख्य रूप से यूरोप, एशिया और अफ्रीका के मीठे पानी के क्षेत्रों में पाया जाता है। यह अपनी ऊंची उड़ान और पानी पर तैरने की खूबसूरत शैली के लिए जाना जाता है। पिंजरों में बंद ये मासूम परिंदे पहली नजर में हो सकता है कि आपको खूबसूरत लगे। इनके रंग, इनके पंख, सब कुछ अद्भुत, लेकिन गौर से देखिए, इनकी आंखों में छुपा हुआ दर्द। ये पिंजरे इनके लिए झेल से कम नहीं। क्या इन जीवों की यह खूबसूरती वाकई इनके लिए खुशी लाती है, या यह खूबसूरती उनका सबसे बड़ा अभिशाप बन चुकी है?